हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। एक छोटी सी रील आपके साथ शेयर करेंगे, इंशाल्लाह आपको भी पसंद आएगी। ये है हमाम एरिया जो कश्मीर में सर्दियों में ज़्यादा यूज़ किया जाता है। इस वजह से हमने डिज़ाइन दिया है, नीचे ब्रिक डिज़ाइन और ऊपर हमने ये चमर का काम किया है। फाइनल हो चुका है ये रूम भी, आप देख सकते हैं इसका डिज़ाइन। बीच में हमने जालर का थोड़ा डिज़ाइन दिया, आप देख सकते हैं। नीचे ब्रिक्स डिज़ाइन वुड में ही जो रेडीमेड पैनलिंग आई है उसी का डिज़ाइन दिया है हमने। बाकी आप देखिए।